काशनाथ, हमें खुशी हुई तुम्हारी बहादुरी देखकर। तुम्हें भी बहुत खुशी होगी यह जानकर कि आज के बाद तुम मेरे ग्रुप में काम करोगे। ये मजदूर का हाथे कातिया लोहा पिघला कर उसका आकार बदल देता है। हमें किसी की कुत्तों को पलने की जरूरत नहीं। कीड़े मकोड़े गले में रहकर बेहतर, यहाँ मर्दों में रहो शेर की तरह। पिंजरे में आकर शेर भी कुत्ता बन जाता है कातिया। तू चाहते तेरे कुत्ता बन के रहो, तू चाहते भोंकू, तू चाहते काटू, ऐसा ही समझो। तो हमारे साथ काम करोगे तो इनाम मिलेगा, रुपया पैसा मिलेगी और इज्जत मिलेगी और लोग डरेंगे भी तुमसे। डरा कर उन लोगों को जीता है जिसकी हड्डियों में पानी भरा होता है। काशनाथ, अगर मत बनने का इतना ही शौक है तो कुत्तों को छाड़ा लेना छोड़ दे। थैंक यू वेरी मच।